चल पवित्रा चल, ले ले ले। ले मुंह में ले चोको। ए फालतू बोल रहा है, ठोक साले को। अरे मालिक ये कहाँ ठोक दिया? अबे मैंने नहीं ठोका। अरे डियोक्सी भाई सामान नहीं है मेरे पास। क्या सामान नहीं है तेरे पास? अरे भाइयों सुन रहे हो, इसके पास अबे हो गन की बात कर रहा हूँ मैं। और रही बात सामान की, दिखाऊं खोल के? बोल दिखाऊं खोल के? मैं दिखाता हूँ सामान, ये ले दे। हाँ तो ये 10-12 का डैमेज दे, मैं बाहर से घूम के आता हूँ यार। अबे कहाँ भाग रहा है, रुक। बहुत गोली चला ली तूने, अब मेरी बारी यार। अरे मैया डियोक्सी मुझे गलती से फिनिश मत कर दियो, वरना भवंडर आएगा भवंडर। अबे आने दे भवंडर को यार। दे। अरे मैया कौन मारा रे पीछे से? तूने तो बोला आने दे भवंडर को, आ गया मैं। आए भवंडर भाई पीछे तो देखो। ये कहाँ से आ गई? अरे मिजियो की जल्दी आ, वरना ये मुझे मार देगा। हैं? ऐसे कैसे मार देगा? ये ले दिमित्री, अब मैं इसे देखती हूँ। या भम भम। अरे एक नंबर डियोक्सी, तू तो प्रो बन गई रे।